इस पक्षी की मैं जितनी भी तारीफें करूं उतनी कम है, क्योंकि पेरेग्रिन फैल्कन नामक ये पक्षी रॉकेट की तरह उड़ने वाली दुनिया की सबसे तेज पक्षी है, जो इतनी तेज उड़ती हैं कि इनके आगे हर कोई जानवर फेल है। आई रिपीट, हर कोई जानवर। भाई ये पक्षी आसमान में चलती फिरती एक मिसाइल है, जो किसी भी पक्षी पर हमला करने से नहीं डरती, किसी भी, इवन आसमान पर राज करने वाले ईगल से भी नहीं। और इनका हमला इतना तेज और इतना भयानक होता है, जिसे देखने के लिए आपको वीडियो स्लो मोशन में करना पड़ेगा। इवन स्लो मोशन में भी ये बहुत मुश्किल से पहचान में आते हैं, क्योंकि जब ये पक्षी उड़ती है तो इनकी रफ्तार 390 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक पहुंच जाती है, जो कि जापान के बुलेट ट्रेन से भी ज्यादा है। दरअसल इनकी बनावट बिल्कुल एक जेट प्लेन की तरह होती है, इसीलिए जब भी ये किसी भी पक्षी पर हमला करती हैं तो अपना शेप बिल्कुल किसी जेट प्लेन की तरह बना लेती हैं और बिजली की रफ्तार से हमला करके अपने शिकार का काम तमाम कर देती हैं।